लेमन के बीज जिन्हें लेमन सीड्स कहा जाता है उनके हमारी सेहत पर हैरान है ऐसे हैं अगर आप उन्हें जान लें, तो आप इन बीजों को कभी नहीं फेंकेंगे आप जानते हैं कि लेमन सीड्स यानी लेमन के बीजों का जायका कड़वा होता है आमतौर पर लोग इन्हें निकाल कर फेंक देते हैं और बहुत से लोग समझते हैं कि के के बीज खाना सेहत लिए नुकसानदेह है। है, लेकिन ऐसा नहीं बल्कि लेमन सीड्स हमारी सेहत के लिए कई फायदे रखते हैं और इन्हें खाया जा सकता है इस वीडियो में हम लेमन सीड्स के खाने से सेहत को हासिल होने वाले फवायद और नुकसान का जिक्र करेंगे ताकि आप इनको अपनी इस्तेमाल करना है और किन में नहीं करना इसका भी पता चल जाए मगर इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हिकमत को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ मौजूद बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस बर वक्त मिल सके तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक लेमन सीड्स के बेनिफिट्स की जानब सबसे पहले हम बात करते हैं लेमन सीड्स की गजाई सलाहियत की तो डॉक्टर्स का कहना है कि लेमन के बीज के अंदर मू के जूस जैसी ही गई सलाहियत मौजूद होती है इसमें भी एंटी की बड़ी मकदार पाई जाती है जो विटामिन सी से बनती है और इस बीच में एक खास किस्म का एसिड पाया जाता है जो जिसम की दर्द में सुकून का बायस बनता है लींबू के बीज में अमरूद के बीज की तरह माइनो एसड पाए जाते हैं जो सेहत के लिए बेहद मुफीद माने जाते हैं इसी तरह लेमन सीड्स में प्रोटीन और चिकनाई की भी थोड़ी मकदार पाई जाती है जो हमारी सेहत के लिए फायदा मंद होती है तो चलिए बढ़ते हैं सेहत के लिए लेमन सीड्स के 10 बेनिफिट्स की जानब जिसमें सबसे पहले नंबर पर है जहरीले और फासद मादों का अखराज शिकंजीन वगैरह बनाते हुए या किसी और तरीके से लेमन का जूस निकालते वक्त खाने में इसके बीजों का शामिल हो जाना आम सी बात है और अगर शिकंजीन वगैरह पीते हुए साथ ही लींबू के बीज पेट में चले जाएं तो ये सेहत के लिए फायदेमंद साबित होते हैं क्योंकि इनके अंदर जिसम से जहरीले मादे खारिज करने की जबरदस्त सलाहियत मौजूद होती है लीम के बीज अगर मुंह में आ जाए तो इन्हें अच्छी तरह चबा लें और खा लें इनका जायचा इनका जायका अगर कड़वा ही होगा लेकिन कड़वे में शिफा होती है और ये आपके में फासद पैरासाइट्स को पैदा होने से रोकेगा और खून की सफाई कर देगा दूसरे नंबर पर है दर्द कुश जिन्हें हम आमतौर पर पेन किलर कहते हैं लेमन सीड्स में एसिड पाया जाता है कंपाउंड उंड का बुनियादी है और बहुत से लोग सर दर्द या जिसम दर्द वगैरह के लिए का इस्तेमाल करते हैं इसलिए सर दर्द या जिसम के दर्द के लिए लीमू के बीज खा लेना दर्द को खत्म कर देता है तीसरे नंबर पर है पेट के कीड़ों के लिए बच्चों में आमतौर पर पेट में कीड़े पाए जाते हैं ये कीड़े बड़ी आंत को मुतासर करते हैं और बच्चों में बेचैनी पैदा करने के अलावा उनकी नश्व नुमा को भी मुतासर करते हैं लेकिन लेमन के बीज इनके लिए एक कुदरती दवा है और अगर आप इन बीजों को क्रश करके पानी या दूध में अच्छी तरह उबाल कर बच्चों को पिलाएं तो उनके पेट के कीड़े साफ हो जाएंगे चौथे नंबर पर है कैंडेट चौथे नंबर पर है कैंडेट यासस ये एक फंगस से पैदा होने वाली बीमारी है जो निजाम जिल्द जिसम को अंदर से मुतासर करती है और लेमन के बीजों में एंटी फंगल खूबियां शामिल होती हैं जो इस बीमारी को काबू करने के लिए बेहद फायदा मंद साबित होती हैं। पांचवें नंबर पर है जिल्द को तवाना रखना लेमन लीमू विटामिन सी से भरपूर खाना है ये विटामिन इसके बीजों में भी बड़ी मिकदार में पाया जाता है ये विटामिन जिल्द को जल्दी बूढ़ा नहीं होने देता और जिल्द को तरोताजा और जवान रखने में इंतहाई मददगार साबित होता है छठे नंबर पर है चेहरे के कील महासे लेमन के लेमन सीड्स का तेल एंटीबैक्टीरियल खूबियों का हामिल है चेहरे के कील महासे बैक्टीरिया की वजह से ही पैदा होते हैं अगर चेहरे पर लीम का तेल इस्तेमाल किया जाए खास तौर पर, पर इसे रूई वगैरह से लगाना बैक्टीरिया का खात्मा कर देता है और कील महा खत्म करता है इसीलिए कील महा खत्म करने वाली बहुत सी करीमों में लेमन सीड्स का इस्तेमाल किया जाता है सातवें नंबर पर है यूरियन इंफेक्शन लेमन के बीजों का इस्तेमाल

और एथलीट जिन्हें बीमारी आम तौर पर लग जाती है, वो इसे अपने पाओ में इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इसमें टीटरी आयल जैसी खूबियां होती हैं जो फंगस का कुदरती इलाज करती हैं नौवे नंबर पर है एंटीबैक्टीरियल स्प्रे लेमन सीड्स के एक्सट्रैक्ट से आप एंटीबैक्टीरियल स्प्रे बना सकते हैं और इसे चेहरे हाथों वगैरह पर इस्तेमाल कर सकते हैं इसके अलावा स्प्रे को कपड़े धोने के दौरान इस्तेमाल करना कपड़ों से बैक्टीरिया के खात्मे का बायस बनता है दसवें नंबर पर है बेहतरीन खुशबू लेमन की खुशबू दिमाग को अरोपी देती है और ये खुशबू इसके बीजों में भी पाई जाती है और अगर आप इसके बीजों को किसी बारीक कपड़े में बांधकर अपने बिस्तर के तकिये के नीचे रखें तो ये मच्छर वगैरह से आपकी हिफाजत करते हैं क्योंकि इनसे ऐसा अरोमा पैदा होता है जिसे मच्छर और दीगर हशरात बिल्कुल पसंद नहीं करते और आपके करीब नहीं आएंगे तो चलिए बढ़ते हैं लेमन सीड्स के नुकसान की जानब आमतौर पर लीम के बीज खाना सेहत के लिए नुकसानदेह नहीं है लेकिन अगर आपको आई की बीमारी है तो इसे इस्तेमाल ना करें क्योंकि इस बीमारी में पखाने की हाजत में तकलीफ होती है और लेमू के बीज चूंकि जल्दी हजम नहीं होते इसलिए इस बीज में इस बीमारी में मुबतला अफराद को इससे परहेज जरूरी है लेमन सीड्स का ज्यादा इस्तेमाल निज़ाम हजम को मुतासर कर सकता है और कब्ज और मैदे में खराबी पैदा कर सकता है इसलिए अगर आप इसे इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इन्हें पीस कर इस्तेमाल करें क्योंकि साबित लेमन के बीज जल्दी हजम नहीं होते और अगर आप इन बीजों को किसी बीमारी के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहते हैं तो बेहतर है कि अपने डॉक्टर से मशवरा करने के बाद इन्हें खाना शुरू करें मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी ये इंफॉर्मेटिव वीडियो जरूर पसंद आई होगी अपनी पसंदीदगी का इजहार हमारी इस वीडियो और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट्स करके जरूर कीजिएगा इजाज़त चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए तिब्बी टॉपिक के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज।